एक संत जो बाल गोपाल के अनन्य प्रेमी थे, वे एक बार जगन्नाथ जी दर्शन करके मथुरा लौट रहे थे। उनके साथ एक पोटली में उनके ठाकुर जी भी थे, जिन्हें वे अपना नन्हा सा बालक मानते थे। न बिना भोग लगाए खाते और न लाड़ लड़ाए बिना सोते। संत अपने ठाकुर जी के साथ में विराजमान थे। उसी ट्रेन के डिब्बे में कुछ और भी संत थे, जिनसे भगवान की चर्चा होने लगी और सत्संग होने लगा। सब भक्ति के रस में डूब गए। भगवान का नाम लेते लेते अचानक स्टेशन आया और सब भक्ति के रस में डूबे हुए ही ट्रेन से उतर गए। भगवान नाम गाते गाते वे संत अपना झोला और पोटली ट्रेन में ही भूल गए। जब वे आश्रम में पहुंचे और भोजन का वक्त हुआ, संत ने सोचा पहले अपने प्यारे को भोग लगा लूं, फिर पाऊंगा। पर झोला तो गायब था, क्योंकि वह तो ट्रेन में छूट गया था। उनका हृदय तो जैसे धड़कना ही भूल गया। हे नाथ, आप तो ट्रेन में ही रह गए। वे फूट फूट कर रो पड़े। सबने बोला ट्रेन तो चली गई होगी, और अब ट्रेन में रखी वो पोटली किसके हाथ लगी होगी, कौन जाने। संत तो बिलक बिलक कर रोए ही जा रहे थे। मेरा लाला भूखा होगा, मेरे बिना कैसे रहेगा। लोगों ने दूसरे ठाकुर जी ले आने की बात कही, पर संत ने कहा नहीं, मुझे मेरे वाले ही चाहिए। उनकी हालत देखकर बाकी संत उनके साथ स्टेशन पर पहुंचे, शायद कुछ हो सके। रेलवे का पूरा स्टाफ स्टेशन पर ही खड़ा था। उसे देखकर संतों ने बात की तो स्टेशन मास्टर ने आश्चर्य से कहा, पता नहीं क्या बात है, यह ट्रेन आगे ही नहीं बढ़ रही है। सब कुछ चेक करा लिया, सब देख लिया, किसी तरह की कोई खराबी नहीं है। संत की आंखें चमक उठी। पागलों की तरह बड़बड़ाते हुए, वो आगे जाएगी भी कैसे? मेरा लाला जाने ही नहीं देगा, मेरा लाला मेरे बिना रह ही नहीं सकता। दीवानों की तरह भागते हुए वे दौड़कर ट्रेन के डिब्बे में पहुंचे। वहीं सीट पर उनका झोला एक तरफ रखा हुआ था और ठाकुर जी मानो रूठे से बैठे थे। संत ने झोला उठाकर सीने से लगा लिया और आंसुओं से ठाकुर जी का अभिषेक कर दिया। कहा, क्षमा कर दो लाला, अब कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। जैसे ही संत अपने लाला को लेकर ट्रेन से उतरे, ट्रेन चल पड़ी। छुक छुक छुक। स्टेशन पर सब लोग हैरान रह गए, इंजीनियर, स्टेशन मास्टर और रेलवे स्टाफ। इस भावपूर्ण मिलन को देखकर सबकी आंखों में एक बार आंसू आ गए। भगवान स्वयं बन जाते हैं प्रेम की डोरी से। प्रेम के अलावा उन्हें कुछ भी नहीं बांध सकता। श्री राधे।